और यहाँ पे हम खाएंगे ये विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन के बाहर कचौड़ी, स्ट्रीट साइड कचौड़ी है ये। ऑलमोस्ट 20 रुपए की है। अंकल जी लगाते हैं। अभी हमने एक प्लेट लगवाई है। अभी यहाँ पे ये कचौड़ी को तोड़ेंगे। ये देखिए तोड़ते हुए अंकल जी कचौड़ी। और 20 रुपए का प्राइस आई थिंक। अगर आप कभी आए तो ट्राई कर सकते हैं। विश्वविद्यालय के बाहर लगाते हैं ये अंकल जी। और अभी ये डालेंगे सब्जी। ये देखो इनकी सब्जी है। ये आलू वाली सब्जी है। आलू की सब्जी इन्होंने डाल दी। एंड अब साथ में डालेंगे ये आई थिंक प्याज। ये देखो प्याज डाल दिया इन्होंने, साथ में निचोड़ते हुए नींबू। क्या बात है, इट्स ऑलमोस्ट रेडी टू ईट। एंड ऐसे ही वीडियो देखते रहिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड थैंक यू सो मच गाइस।